हैं इसका ऑल फैन जियो फैन का ये गाड़ी है और इसी का डिस्पेंसर खोले हुए हैं, देख सकते हैं दोनों चक्का खुला हुआ है हमारा। तो इसमें देख सकते हैं ये जो है ये नट खुलने के कारण खटखट की आवाज़ कर रहा था। तो इसमें जो है इसका नट हम कस के इसको नहीं लगाएंगे, इसको जो है ये बड़ा वाला पिनियन को न्यू लगाएंगे, क्योंकि अगर इसको फिर से भी कस देंगे तो ये 1 महीना या 2 महीना चलेगा, ये नट ढीला हो जाएगा। 2 महीना काफ़ी बोल दिया मैंने, ये 10 दिन भी सही से नहीं चलेगा, ये फिर नट ढीला हो जाएगा। क्योंकि ये जो चला है नट खोल के तो इसका जो गुना होता है वो कट जाता है अप डाउन होने के कारण, जिससे हिलते डुलते जो है कट जाता है। तो इसी कारण से इसको चेंज करेंगे, न्यू लगाएंगे। और इसे खोलने के लिए ये देखिए ये 2 नट और ये 2 नट, चारों नट हम खोलेंगे। तो ये देख सकते हैं ये न्यू वाला हमारा है और इसका देखिए गुना आपको दिखाते हैं हम। ये देखिए गुना है ना, ये कटा हुआ गुना है, तो हम न्यू लगाएंगे इसमें। और ये हमारा देखिए ये पुराना वाला है, इस तरीके से हो गया है, तो इसे अभी नहीं लगाएंगे, न्यू लगाएंगे। इसे असेंबल करके भी आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं ये असेंबल हो गया है और ये देख सकते हैं और इसे फिट करेंगे गाड़ी में, उसके बाद आपको दिखा देंगे चला के।